इस समर और मानसून के मौसम में देख लो पुणे के पास ये 5 जगह जिसे आप 2 दिन के वीकेंड पर भी घूमने जा सकते हो। सबसे पहले चले जाओ पुणे से सिर्फ 64 किलोमीटर दूर लोनावला, जो कि अपनी ग्रीनरी, साइट सीइंग, ट्रैकिंग और हेरिटेज के लिए फेमस है। दूसरे नंबर पर चले जाओ पैराग्लाइडिंग और ट्रैकिंग करने के लिए सिर्फ 48 किलोमीटर दूर कमसेट, जहां पर आप पैराग्लाइडिंग और ट्रैकिंग कर सकते हैं। तीसरे नंबर पर चले जाओ फिल्म स्टार्स की फेवरेट हॉलीडे डेस्टिनेशन खंडाला। चौथे नंबर पर आप 120 किलोमीटर दूर महाबलेश्वर जाए आओ, जहां की ग्रीनरी आपका मन मोह लेगी। ये जगह नेचर लवर की फेवरेट डेस्टिनेशन है। पांचवें नंबर पर आप 78 किलोमीटर दूर राजमची फोर्ट देखने चले जाओ। टूर एंड ट्रैवल गाइड से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब